हेलो फ्रेंड्स, इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा रेसिपी। आम रसोई के मसालों के साथ घर का बना काढ़ा ठंड और खांसी, कफ, कोल्ड जैसे मौसमी प्रवाह और संक्रमण से निपटने के लिए एक सुरक्षित तरीका है। इम्यूनिटी बूस्टर के लिए काढ़ा सबसे पुराने तरीकों में से एक कारगर तरीका माना जाता है। मौसम के बदलाव के साथ आप इम्यूनिटी में सुधार करने के लिए शरीर की रक्षा के निर्माण के लिए गर्म काढ़ा बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इससे पहले हमने सबसे पहले इसमें 2 काली इलायची ली हैं। अगर आपके पास काली नहीं है तो इनकी जगह आप हरी इलायची का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ ही यहाँ पे 6 से 7 दाने मैंने काली मिर्च के लिए हैं। यहाँ पर मैं 2 कप काढ़ा बना रही हूँ, जिसके लिए ये इतने इंग्रेडिएंट्स हैं जिनको आप ध्यान से देखिए। और ये 4 लौंगे ले ली हैं। ये लौंगे हैं जो घर में आमतौर पर हम इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ ही 1 तेज पत्ता लिया है। और तेज पत्ते के साथ ही यहाँ पर 1 चम्मच सौंफ ली है। सौंफ हमारे शरीर में कब्ज को दूर करती है और इसकी तासीर ठंडी होती है। और इसके साथ ही हमने 1 इंच अदरक का टुकड़ा ले लिया है। अदरक भी एक तरह का इम्यूनिटी बूस्टर है। और ये हरी हल्दी ले ली है। ये कच्ची ताज़ा हल्दी ले ली है। अगर आपके पास कच्ची ताज़ा हल्दी नहीं है तो इसकी जगह आप 1 चम्मच ड्राई हल्दी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और हम इन सब को थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। तो ड्राई रोस्ट करना है, इसको हमें जलाना नहीं है, बहुत हल्का सा भूनना है। तो आम भारतीय मसाले, इलायची, आपके पास काली इलायची है, हरी नहीं है तो आप काली का इस्तेमाल करिए। कच्ची हल्दी, लौंग, काली मिर्च, तुलसी, दालचीनी, अदरक से तैयार कर सकते हैं इसको। ये काढ़ा घर पर बनाना बहुत ही आसान है। तो इन सब को हम सबसे पहले पीस लेंगे। तेज़पत्ता को निकाल के हम अलग रख लेंगे। और बाकी के जो मसाले हैं इनको भून लिया है, तो इनको हम दरदरा कूट लेंगे। इसमें खरल में डाल के इस तरह से इसको कूट लीजिए। इसके साथ ही सबसे पहले हम गैस जला के एक पैन रख लेंगे और पैन में हम 2 कप पानी डालेंगे। तो ये 1 कप पानी डाल दिया है मैंने। और इसके साथ ही मैं दूसरा कप पानी का इसमें डाल देती हूँ। तो ये 2 कप पानी है और इसको सबसे पहले हम उबाल लेंगे। ये काढ़ा घर पे बनाना बहुत ही आसान है। तो इसके लिए हम सबसे पहले हल्दी और अदरक को छील लें और उसे मूसल से कुचल लें या कद्दूकस से कद्दूकस कर लें। और ये पानी हमने उबाल आने के लिए रख दिया है। तो सभी मसाले से डाल के और हम 20 से 30 मिनट तक इसको उबालेंगे, जिससे इसमें अच्छा वो आ जाएगा। तो सबसे पहले हमने अदरक को कस के इसमें डाल दिया है। और इसके साथ ही हम इसमें 1 इंच हल्दी को भी कस के डाल देंगे। ये 1 इंच हल्दी को कस लिया है। हरी हल्दी है ये। अगर आपके पास हरी नहीं है तो वो आप 1 चम्मच ड्राई हल्दी डालें। और ये 1 तेज पत्ता इस तरह से कुचल के डाल दिया है, हाथ से तोड़ के डाल दिया है छोटे छोटे पीस में। और इसके साथ ही हमने जो मसाला अभी ड्राई किया था उसको कूटा और कूट के इसमें डाल दिया है। तो अब देखिए, अब काढ़े में उबाल आ गया है और सभी मसाले डाल के हमें इसे 20 से 30 मिनट तक उबालना है।
जब तक कि इसमें एक अच्छा पीला रंग और सुगंधित पेय नहीं मिल जाता है। और लास्ट में हमने इसमें आधा चम्मच दालचीनी डाली है। मेरे पास यहाँ पिसी हुई दालचीनी थी तो मैंने उसमें पिसी हुई डाल दी है। अगर आपके पास साबुत दालचीनी है तो आप 1 इंच टुकड़ा उसका डाल सकते हैं। और अच्छी तरह से इसको उबालें। लगातार इसको 20 मिनट तक उबालते रहें। और उसके बाद ये 20 से 30 मिनट हो गए हैं तो इसको अब हम छान लेंगे। और ये काढ़े को हमने कप में छान लिया है। अब इसे शहद या गुड़ डाल के मीठा करें और इसे नियमित रूप से लें। मैं यहाँ शहद का इस्तेमाल कर रही हूँ तो इसमें 1-1 चम्मच शहद डालें। आपके पास शहद नहीं है तो आप इसकी जगह गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कमज़ोर इम्यून सिस्टम को मजबूत करने के लिए ये काढ़ा बहुत ही अच्छा होता है और इसे आसानी से घर पे बनाया जा सकता है। तो इस स्पेशल काढ़ा रेसिपी को आप भी अपने घर पर आसानी से बनाएं। वीडियो मेरी कैसी लगी? अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे आपको और भी ऐसी नई अपडेट सबसे पहले मिलें। धन्यवाद।